हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आपका रोहल से। तो चलिए हम बात करते हैं पल्सर 150 की ब्रेक पेंडल की। तो हमारी 150 है, तो इसकी ब्रेक पेंडल में बहुत ज़्यादा साउंड आ रही है। चलिए मैं आपको इसकी आवाज़ भी सुनाता हूँ। तो इसमें से कौन सी ब्रेक पेंडल में से आवाज़ आ रही थी, तो वो ब्रेक पेंडल से किस जगह टच हो रहा है, चलिए मैं आपको ये दिखाता हूँ। तो देखिए, जो इसमें वाली आवाज़ आ रही है, तो ये जिसका ब्रेक पेंडल है वो इधर सलेंसर के साथ इधर टच हो रहा है। तो हम इसको यहाँ से इसको थोड़ा खींचेंगे तो हमें बाहर को, तो ये इसकी आवाज़ बंद हो जाएगी। तो चले चेक करते हैं इसको। तो ये तो हमारी इसकी आवाज़ देखिए बंद हो गई है ब्रेक पेंडल की।